आज के ये दिखाने जा रहा है सैमसंग LG 6.26 kg टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन का। इसका जो ये डेड मोटर है इसी में प्रॉब्लम है, और इसमें जो डाई असेंबली है जो गियर बॉक्स उसको वॉश करेंगे, करके इसमें ग्रीसिंग ट्राई कर देंगे। पुली में साउंड दे रहा है, और ये डेड मोटर जो खींच नहीं पा रहा था, तो ये डेड मोटर को रिप्लेस करेंगे। ये डेड मोटर का प्रॉब्लम है, ये हो गया ये नया डेड मोटर, इसी को बैठाएंगे। LG का ओरिजिनल है ये पार्ट, इसको रिप्लेस करेंगे। देखेंगे आप लोग को डेड मोटर रिप्लेस किया हुआ है। डेड मोटर शॉर्ट होके बैठा हुआ है, इसका प्रॉब्लम दे रहा था। इसका डाई असेंबली खुल चुका है, इसको वॉश करने के लिए ये डेड मोटर निकल चुका है। ये हो गया इसका पूर्ण वाला डेड मोटर जो ख़राब हुआ है, इसमें शॉर्ट हो चुका है। शॉर्ट होने का कारण है जब वॉशर प्रोग्राम में जा रहा है अपना डेड मोटर को खींच के स्पिन में दे रहा है, खटक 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 मार रहा है, डायरेक्ट ऑन हो जा रहा है, तो इसमें डेड मोटर का लाइनिंग में शॉर्ट है। इसको हम लोग अभी रिप्लेस करके चला के चेक कर लेंगे शॉर्ट हुआ कि नहीं। तो पुल के पहले वॉश कर लेता है। ये देखिए इसको लॉक कर चुका है स्क्रू ड्राइवर से, बड़ा वाला स्क्रू ड्राइवर से, तो पूरी ये लॉक हो चुका है, तो ये स्लिप नहीं करेगा। इसको हम आराम से अभी खुल पाएगा, ये देख सकते हैं। ये इजीली खुल चुका है, तो इसको पुली को निकाल लेंगे। तो ऐसे में से पानी लीकेज कर रहा है, तो इसको लीकेज करने की वजह से स्प्रिंग में मामक खा चुका है, तो स्प्रिंग को वॉश कर लेंगे करके इसको। इसको डाई असेंबली इसको खोल के वॉश करना है। ये देख सकते हैं इसका स्प्रिंग पूरा फुल मामक खा चुका है, तो इसके पूरा ऑयलिंग करके थोड़ा ग्रीसिंग कर देंगे, तो इसका साउंड कम हो जाएगा। इसका प्रॉब्लम ये है, इसी का वजह से साउंड दे रहा था मशीन में, थोड़ा टाइम चलने से घर घर बाज रहा था जो ये असेंबली का स्प्रिंग का वजह से। तो इसको थोड़ा वॉश कर देंगे, वॉश करके ऑयल दे देंगे, तो ये फुल क्लीन हो जाएगा। डाई असेंबली में भी प्रॉब्लम है, इसको वॉश करके ऑयल देके ग्रीसिंग कर देंगे, थोड़ा लास्टिंग करेगा। ये देख सकते हैं इसको भी ये हो, इसको ऑयल से वॉश कर लीजिए, तो मशीन का डाई असेंबली का लास्टिंग जो है उसका बुशिंग का ये का ये लास्टिंग इसी जगह में खाता है माप स्प्रिंग में। इसको हम ऑयल ढाल चुका है, तो इसका कलम जो है दोनों इसको वॉश करेंगे, ये दोनों को इसको वॉश करेंगे, इसको ऑयल में ढाल देंगे स्प्रिंग को, इसको मामक सूख जाएगा, तो इसको वॉश करके इसको फिर से फिटिंग करके इसको डेड मोटर रिप्लेस करेंगे। इसका देख सकते हैं इसको हम ऑयलिंग देकर वॉश कर चुका है, तो इसको फिर इसका ये जो इसका पार्ट है हर एक पार्ट में ग्रीस दे चुका है, ग्रीस दे के इसको भी बैठाएंगे। तो बैठाने के लिए एकदम इसका जो स्प्रिंग का लॉक है उसको मेजरमेंट रखिए, ये लॉक जो है, तो स्प्रिंग को वही लॉक का हिसाब से आपको बैठाना है। सीधा से रखा हुआ है, बैठ गया। ये देख सकते हैं फुल ग्रीसिंग कर चुका है, तो इसका जो साउंड है, साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इसलिए ये स्प्रिंग में भी फुल
ग्रीसिंग हो गया, हल्का सा टेम्पर हो गया, स्पिनिंग होने का टाइम ये साउंड रहता है। तो डाई असेंबली को जब स्पिनिंग हो रहा है करके कोई आवाज़ दे रहा है तो ये स्पिन के जगह में कार्बन हो जाने से ये साउंड रहता है। तो इसको अच्छा वॉशिंग करके ग्रीसिंग कर दीजिए, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो उसको भी हम फिट करेंगे, फिट करके दिखा रहे हैं आप लोग को। ये चीज़ जो ये देख रहे हैं, देख रहे आपको, ये जो लॉक है, ये लॉक स्प्रिंग का 2 साइड में लॉक रहता है। ये एक हो गया ऊपर का, एक ये नीचे का इसको लॉक कर चुका है। लॉक करके इसको भी हम बैठाएंगे। इसका अपोजिट साइड में नेक्स्ट लॉक रहेगा। इसको हल्का सा खींच लीजिए, खींच के इसको बैठाइए। ये देख सकते हैं नीचे वाला लॉक बैठ चुका है। तो नीचे वाला लॉक को सही बैठा, उल्टा बैठा, उसी को ये करना है। इसे कर देने से बैठ चुका है। अभी ऊपर वाला लॉक को इसको देखिए, इसका जो होल है वो होल का स्प्रिंग का ये लॉक में बैठेगा। ये देखिए, इसको हम वॉश करके फुल सेटिंग कर चुका है। बहुत कस्टमर बोलता है इसका साउंड दे रहा है स्पिनिंग होने का टाइम में करके। तो इसका जो स्प्रिंग देख रहे थे सूख गया था, और इसमें ग्रीस जो सूख के उसमें पूरा हार्ड हो गया था, उसी की वजह से साउंड रहता है। तो मैं डाई असेंबली ख़राब नहीं होने से इससे साउंड निकलता रहता है। तो ये चीज़ हर बार इसको वॉश कर लीजिए, करके ग्रीसिंग कर दीजिए, 90% साउंड गायब हो जाएगा। तो अभी इसको हम ड्रेन मोटर को बैठाएंगे। ना वो मोटर है, मोटर ठीक है। तो हम इसको ये चीज़ दिखाया जाए आप लोग को। ये हो गया नया वाला ड्रेन मोटर, इसको बैठाएंगे इसमें। इनका पुराना वाला मोटर था ये, जो प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है, शॉर्ट होकर ख़राब हुआ है इसे। तो इसके ये ड्रेन मोटर सेम ओरिजिनल है, इसी को बैठाया जाएगा। इसमें भी ड्रेन मोटर सेटिंग करके इसको चला के चेक करेंगे कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं। और सुनो এনেকা हाँ এই সাইডত এইটোত নিদিব, এইটো অফ হৈ যাব। ইয়াত উল্টো হৈ যাব আমাৰ এই আঙুলটো আঁতৰাই দিব। অঁ ইয়াত এই জেগাটো দেখাব, য'ত ফিটিং কৰিব। एकदम इजीली ये लॉक है, ये लॉक को इसको बैठा दीजिए। उल्टा बैठ चुका है। तो मोबाइलটা তো সুন্দর করে অ্যাসেম্বলি ওয়াশ করব। ये देखिए, इसका डाई असेंबली वॉश कर चुका है, ड्रेन मोटर रिप्लेस करके बैठा चुका है। तो इसको अभी चला के चेक करेंगे कुछ प्रॉब्लम दे रहा है कि नहीं। ये इसको अभी चला के चेक करेंगे, पावर दे चुका है। स्विच दे, इसको स्पिनिंग फास्ट दे के चलाएँगे। दो बार स्पिनिंग में दे दिया, स्टार्ट कर दिया। सर ड्रेन मोटर टानी से कि नहीं? Really go. Recording हो रहा है? डाई असेंबली प्रॉब्लम আছে। चल रहा है। डाई असेंबली का 90% साउंड कम हो चुका है।
अभी वॉशिंग में इसका प्रॉब्लम दे रहा है कि वही चीज़ चेक करेगा तो फिर कस्टमर को दे देंगे। तो ये वीडियो को कर रहे हैं मैं खत्म है। वीडियो को अच्छा लगता है चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके शेयर कर दीजिए और फेसबुक में देख रहे हैं तो फॉलो कर दीजिएगा।